किसान भाइयों, आप सभी का ट्रैक्टर किसान यूट्यूब चैनल में स्वागत है। ये देखिए गेहूं काटने की रीपर मशीन। ये देखें यहाँ पर गेहूं काटने की रीपर मशीन कितनी अच्छी मशीन है, जो कि आपके गेहूं की कटाई करती है। और गेहूं की कटाई भी बहुत साफ एवं सुंदर तरीके से आपके गेहूं की कटाई कर देती है, चाहे आपका गेहूँ नीचे गिरा हुआ क्यों ना हो। और जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं, गेहूँ की कितनी शानदार अभी कटाई चल रही है यहाँ पर। और ये देख सकते हैं गेहूँ कितनी इस रीपर मशीन से आप 1 घंटे में 1 एकड़ से भी अधिक गेहूँ की कटाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, अगर आप हमारे ट्रैक्टर किसान यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर करें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें अन्य किसान भाइयों को। अगर इस मशीन की कीमत की बात करें, इसकी कीमत भी आपको वीडियो में ज़रूर बताई जाएगी। ये देखिए रीपर मशीन, सरदार कंपनी की रीपर मशीन है। अगर कीमत की बात तो 1,05,000 रुपये है। और अब आपको दोबारा इसे गेहूं कटे हुए दिखाए जाएंगे, कैसे गेहूं को काटते हैं, गिरे हुए गेहूं को भी। ये देखिए किसान भाइयों, गेहूं कितने अच्छे कटाई कर रही है अभी ये। यहाँ पर ये गेहूं गिरे हुए हैं जो कि, और कटाई देखिए आप। और अगर मिट्टी की बात करें तो नीचे से कोई भी मिट्टी की ऐसी कोई दिक्कत नहीं आ रही, जो मिट्टी आपकी उठा रही है, मिट्टी की कोई कटाई की ऐसी नहीं है। दोबारा से आप इसे पीछे की ओर काटने में गेहूं को आसानी होती है, क्योंकि अच्छे से गेहूं की सफाई और गेहूं की कटाई ये मशीन कर देती है। और ये देखिए 1,10,000 रुपये की मशीन है सरदार कंपनी की। और ये देखिए गेहूं की कटाई और सफाई आप देख सकते हैं, बिल्कुल लाइव डेमो। किसान भाइयों, गिरे हुए गेहूं को एक कितने अच्छे तरीके से काट देती है। तो दोस्तों, जल्दी एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ मिलते हैं आपको। तब तक के लिए जय जवान जय किसान।